नमस्कार, आशीष मित्तल फ्रॉम आर्सन वुड्स। एक और मंदिर का डिज़ाइन आपके लिए, यह है वाइट और गोल्ड पेंट में टीक वुड और अगेन कस्टमाइज्ड टू द क्लाइंट्स रिक्वायरमेंट। ये मंदिर जा रहा है US एंड इफ यू हैव सीन आवर अर्लियर वीडियोस, यू मे हैव सीन दैट वी हैव शोन यू मोर देन 100 डिफरेंट टेम्पल्स and in different sizes, different colors, different designs, with door, without door, with domes, without domes. ये डिज़ाइन जो आप देख रहे हैं, ये क्लासिकल इस्कॉन मंदिर जो बनते हैं उसका एक मॉडल है, और ये सेवरल डोम कॉन्सेप्ट मोस्टली इस्कॉन टेम्पल्स में चलता है। कलर्स अगेन पार्टी चॉइस होती है कि आपको किस तरह का कलर पसंद है। If you want to go for a natural teak wood finish, that can be done. You want to go for a darker color, that can be done. Antique gold, white is in front of you, off-white, rose gold, and then multiple shaded colors are also available. All these videos are already posted on YouTube, and different colors, different designs, everything is there. Agar aap humari website par jayenge, arsonwoods.com, you will find a section there of temples. And you will find hundreds of actual models, hundreds. Itna bada number isliye ban saka kyunki every time we get a request for a temple, it's customized to a different size. Size aur color change hone par unit ka design aur rang roop alag hi nazar aata hai. To jaise aap ye model dekh rahe hain, iski baat kare to this one is 4 feet left to right. The chowki height, the platform height is 18 inches from the ground. The total height is close to 6 feet, front to back this is 24 inches, 2 feet deep. This is the overall size, and this is in 3 parts. First part is the base, then we have the garbhgriha, and then the top part. As this one is going to US, this is a completely knocked down model. So we'll go in small parts and we'll pack together and we will send it out so it can be assembled on site. मंदिर की जब बात करते हैं तो कुछ चीज़ें होती हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना चाहिए मंदिर बनवाते हुए। द फर्स्ट पार्ट इज द साइज इन इटसेल्फ। हर घर में मंदिर की स्पेस अलग होती है, आपके पास जितनी जगह है उसके हिसाब से ही मंदिर डिजाइन होगा। नेक्स्ट पार्ट इज द चौकी हाइट, द प्लेटफॉर्म हाइट। आप अगर बैठ के पूजा करते हैं तो दिस इज अ गुड हाइट, इफ यू आर स्टैंडिंग एंड प्रेइंग, खड़े होकर अगर आप पूजा करते हैं तो इसकी चौकी हाइट हमें थोड़ी सी उठानी पड़ती है। तो इट कैन गो अप टू 24 और 30 इंचेस और मोर देन दैट आल्सो, 36 इंचेस आल्सो वी हैव मेड, दैट अगेन इज योर चॉइस पार्ट। ओवरऑल डिजाइन इफ यू सी, इट इज अ हैवी कार्व्ड यूनिट, कंप्लीटली कार्व्ड विद द पीकॉक डिजाइंस एंड द गोपुरम पार्ट यू सी ऑन द टॉप, द डोम पार्ट यू सी ऑन द टॉप, एंड दीज आर सेपरेट पीसेस। इफ यू सी दीज आर सेपरेट पीसेस that'll be installed on site, and once it's installed it's ready for use. Very simple installation, but it'll take a few minutes, like 15-20 minutes to get it done, and once it's done it's ready for use. Storage ki baat kare to we have ample storage area here, we have a cabinet here and similarly a cabinet on the other side, and then we have a diya tray in the middle and two drawers underneath. So two drawers, two cabinets and a diya tray, so ample storage area, and then the garbhgriha. If you see at the back of this unit, it's also carved at the back. Generally mandir mein back par plain design hota hai, but here the client asked for some carving on the back, so here we have got that. Mandir ke design mein aap jo bhi customization chahte hain, jo bhi aap changes chahte hain, you can pick any design, you let us know the sizes and you let us know changes, कि यहाँ पर मुझे चेंज चाहिए। लेट्स से आप यहाँ पर कुछ और एक्स्ट्रा स्पेस चाहते हैं, कि यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा आपको बेल्स वगैरह मिल जाए, या फिर आप चाहें कि इसके ऊपर आपको ओम का डिज़ाइन चाहिए, या आपको कोई मंत्र इस पर कार्व करवाना है, ऑल दिस थिंग्स कैन बी कस्टमाइज, वी हैव ऑलरेडी डन इट, वी कैन डू इट फॉर यू। ऑल ओवर इंडिया हम डिलीवर करते हैं, आउट ऑफ इंडिया टू मोस्ट ऑफ द कंट्रीज वी आर डिलीवरिंग। वी हैव अ ट्रेड मार्क इन मोर देन 35 कंट्रीज नाउ, because we are working already in these countries. So Arson is an international brand that is catering world over, and this is hand carved. Hast kala hai, hast se unit banti hai, design bante hain, fir paint hota hai, ye sab aap kaam jo dekh rahe hain, small tools, chote tools use hote hain, chisels, hammers,
और कार्विंग के टूल्स और पॉलिश के लिए स्प्रे गन, बहुत सिंपल टूल्स होते हैं, बेसिक टूल्स जिनसे ये यूनिट तैयार हुई होती है। बहुत मैन पावर का काम है, मेहनत का काम है और आर्टिस्टिक काम है। इट्स अ कंप्लीट आर्टिस्टिक मॉडल बिकॉज दिस इज नॉट अ सिंपल कारपेंटर्स वर्क। कारपेंटर के काम में आपने सिंपल एक जाली ली, उसे कटिंग कर दी, वो सिंपल कटिंग होती है। दिस इज कार्विंग, 3D कार्विंग। सो दिस इज हैज गॉट डेप्थ, कटिंग भी है और साथ में ऊपर कार्विंग का भी पार्ट है। मेकिंग दीज यूनिट्स रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ स्किल। आर्ट वर्क है, आर्टिशियन काम करते हैं, स्किल भी चाहिए और साथ में सबसे बड़ी बात है समझ काम करने की। बहुत बार होता है, हमने देखा है कि मंदिर आप बनवाना चाहते हैं, आप किसी से भी बोलते हैं जो फर्नीचर का काम कर रहा है या जो इस तरह का काम कर रहा है, आप उनसे मंदिर बनवा लेते हैं। लेकिन मंदिर में सिर्फ कारीगरी ही नहीं, उसकी समझ भी ज़रूरी है। जैसे मैं एग्जांपल के लिए आपको छोटी सी बात बताऊंगा। रिसेंटली एक क्लाइंट ने एक मंदिर ऑर्डर किया और उन्होंने कहा कि मुझे मंदिर के नीचे मूर्तियां चाहिए इस पार्ट पर। अब देखिए, लॉजिकली और प्रैक्टिकली अगर आप देखें तो ये मेरा घुटना है, दिस इज माई नी रोल, एंड दिस चौकी पार्ट इज बिलो द नी रोल। और यहाँ पर अगर आप भगवान की मूर्तियां लेते हैं तो जब मैं यहाँ पर खड़ा हूँ तो ईश्वर, प्रभु, देवता मेरे पैरों में आ गए। कितना गलत है ये, ऐसा करना अपने आप में ही भगवान का अपमान है। आपने एक आइडिया निकाला, आपने चाहा ऐसा बनाना चाहिए, लेकिन लॉजिकली देखें तो ये गलत है। तो अगर आप हमें कॉन्टैक्ट करते हैं और आप ऐसा कुछ बनवाना चाहते हैं तो हम आपको पहले ही ये बात बता सकते हैं कि सर ऐसा मत कराइए, दिस इज नॉट लॉजिकली राइट, दिस इज नॉट करेक्ट। एंड और इसी तरह से एक और एग्जाम्पल था, रिसेंटली ही हुआ है, अराउंड 6 months बैक, एक क्लाइंट ने एक आर्टिशन को बोला कि मुझे मंदिर के पैरों में हाथी चाहिए। आर्टिशन ने हाथी की जगह पैरों के पास इस एरिया में गणेश जी की प्रतिमा बना दी। अब पैरों में मंदिर के गणेश जी, कितना ऐसा करना कितना गलत है, आप खुद सोच सकते हैं, ऐसा होना नहीं चाहिए। बट अगेन, मंदिर बनाने के लिए सिर्फ आर्ट नहीं, समझ भी चाहिए। डिज़ाइन आपके सामने है, इस कौन स्टाइल का मंदिर है, और भी बहुत सारे डिज़ाइंस हैं, विद डोम्स, विदाउट डोम्स, विद डोर्स, विदाउट डोर्स, साइड में जाली, बड़े छोटे 2 feet से लेकर 10 feet तक का मंदिर हम डिस्प्ले कर चुके हैं। एनी ऑफ द डिज़ाइंस यू लाइक, कॉन्टैक्ट अस, विल मेक इट टू योर डिज़ाइन एंड साइज। होप यू लाइक आर वर्क। अगर आपको काम पसंद आया तो एक शेयर आप लोगों को बता सकते हैं कि ऐसा काम यहाँ पर हो रहा है। And if they want something like this, they can contact us. You can like us and you can put a comment here. We'll be happy to hear from you. Dhanyawad. Thank you.